बिहार विधानसभा परिसर में बुधवार को सुरक्षा एजेंसियों ने एक मॉक ड्रिल का आयोजन किया, जिससे अचानक अफरा तफरी मच गई। इस अभ्यास के दौरान 6 से 7 नकली आतंकवादी परिसर में घुस आए और सीधे सेंट्रल हॉल की तरफ बढ़ने लगे। ड्यूटी पर तैनात मार्शलों ने उन्हें रोकने का प्रयास किया, लेकिन भारी हथियारों से लैस इन आतंकियों ने उन्हें पीछे हटने को मजबूर कर दिया। उसके बाद देखिए मॉक ड्रिल को कैसे अंजाम दिया गया।